हे गाइस, मी आरजे चेमन एंड होप यू आर गुड। तो आज मेरे पास है आरपीएम यूरो गेम्स की तरफ से आने वाला गेमिंग कीबोर्ड जो बेस्ट और चीपेस्ट है। बेस्ट इसलिए क्योंकि अपनी प्राइस में ये बेस्ट है, क्योंकि इससे बेस्ट उस प्राइस पे और कोई नहीं है। और चीपेस्ट इसलिए क्योंकि इससे सस्ता गेमिंग कीबोर्ड और कहीं मार्केट में नहीं है। मीन्स अगर आपको एक गेमिंग कीबोर्ड लेना है तो एटलीस्ट इस प्राइस तक तो आपको जाना ही पड़ेगा। इसकी प्राइस है 699। तो नारियल है हमारे पास तो फोड़ें, ओके सॉरी, बॉक्स है हमारे पास तो अनबॉक्स करें। बॉक्स हमें कीबोर्ड स्टाइल में देखने को मिलता है और बॉक्स के फ्रंट में की स्पेक्स मिलते हैं। सस्पेंशन कैप, लेज़र कार्व्ड कैरेक्टर, रेनबो बैक लाइट, यूएसबी इंटरफेस, ये सब कुछ लिखा हुआ है। बैक में भी कुछ डिटेल्स दिए हुए हैं जैसे इंटीग्रेटेड मीडिया कंट्रोल कीज़, विंडोज़ की डिसेबल इनेबल, हाई क्वालिटी बटन्स, टू स्टैंड, ये सब दिए हुए हैं। बट हम इन सब को बाद में कवर अप करेंगे। हम जाते हैं सीधा अपने बॉक्स की तरफ और सीधा बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं कि एक्चुअल में ये कीबोर्ड कैसा है। तो हमारा कीबोर्ड एक पतले से रैप में लिपटा हुआ है। कीबोर्ड बॉक्स में सिर्फ कीबोर्ड ही है और कुछ कैसे मिलेगा इस पे। वैसे भी उम्मीद क्या ही रखें क्योंकि कीबोर्ड का बॉक्स है तो सिर्फ कीबोर्ड ही मिलेगा ना। फुल प्लास्टिक का बना हुआ है कीबोर्ड और एकदम घटिया क्वालिटी का तो नहीं है और एकदम बेस्ट भी नहीं है, मीडियम क्वालिटी का हम कह सकते हैं। लाइट वेट है और 104 कीज़ मिल जाते हैं। मीडिया कंट्रोल कीज़ भी हैं। सारे कीज़ बिल्कुल उभरे हुए हैं जो बिल्कुल मैकेनिकल फील जैसे लगते हैं। बट ये कीबोर्ड मैकेनिकल नहीं है, इसको सेमी मैकेनिकल बोल सकते हैं। बट फील आपको जब आप प्रेस करेंगे तो मैकेनिकल जैसी आएगी इस पर। पीछे दो स्टैंड हैं जिससे आप स्टैंड कर सकते हैं और क्या बोलूँ, स्क्रूज़ हैं। कस्टमर सपोर्ट भी यहाँ पे दिया हुआ है जिससे आप कांटेक्ट करके 1 ईयर की वारंटी क्लेम कर सकते हैं। इस पे है 1 ईयर की वारंटी। यूएसबी केबल की लेंथ और क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। सिल्वर प्लेटेड यूएसबी जैक है, गोल्ड प्लेटेड नहीं है। वैसे ये सारे क्वालिटीज़ तो सभी कीबोर्ड में होते हैं, बट ये है गेमिंग कीबोर्ड। तो इसमें क्या अलग है वो मैं आपको बताता हूँ। इसमें आपको मिलते हैं 19 एंटी घोस्टिंग कीज़। ये क्या होता है कि आप एक साथ अगर चाहें तो सभी कीज़ को प्रेस कर सकते हैं, 4-5 कीज़ को एक साथ यूज़ कर सकते हैं। और RGB इसमें मिलता है तो वो चेक करते हैं हम। इसके लिए हमें लाइट्स ऑफ करनी पड़ेगी, तो चलिए लाइट को ऑफ करते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ RGB का सिनेमैटिक व्यू। RGB में सिर्फ 2 सेटिंग है, एक ऑन और दूसरा ऑफ। RGB बहुत ज़्यादा ब्राइट नहीं है और ना ही बहुत ज़्यादा डिम भी नहीं है। नाइट में कीज़ कई बार हो सकता है कि आपको कुछ कीज़ ना दिखाई दे, ऐसा इशू आ सकता है। बट ओवरऑल ठीक ठाक है। मैंने गेमिंग भी किया इस पर, उसका परफॉर्मेंस तो काफ़ी बढ़िया रहा। कीज़ बढ़िया टेक्टाइल हैं और प्रेस करने पे काफ़ी अच्छा फील भी देते हैं, मतलब मैकेनिकल फील अच्छा खासा आ जाता है इस पर। तो ये कीबोर्ड जिस प्राइस पे आता है ठीक ठाक है, आप ख़रीद सकते हैं क्योंकि 699 का प्राइस ज़्यादा नहीं है और बिल्कुल चीपेस्ट प्राइस है ये इस कीबोर्ड के लिए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलता हूँ आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो आज का वीडियो ख़त्म करें। मैं हूँ आरजे चेमन, बाय बाय।